अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अभी हम एयर कंडीशनर की तरफ बढ़ रहे हैं और ये आउटर है जिसमें गैस लीकेज हो चुकी है। इसके वाल से हम बात वाल करेंगे से लीक हो हमारे चुकी टेक्निकल बंदे शुएब साहब से। जी, अस्सलाम वालेकुम। जी, ये ज़ोर से। आउटडोर के जो है आपके वाल से गैस लीक है। अभी इसके लिए अमूमन तो अपन वाल जो है चेंज करने के लिए गैस उड़ाना पड़ता है और फिर वाल जो है फिट करके उसको जो है हम ज़ोर से। गैस चार्ज कर लेते हैं। तो अब हम इसका गैस बचा के जो है इसको अपन जो है वाल लगाएँगे और इंशाल्लाह गैस बच जाएगी और उसमें जो है टेक्नीशियन की भी बचत होती है। कम से कम 1 से 1.5 किलो गैस हमारी जो है यूनिट के अंदर है। अभी सही। देखिए किस तरह कर रहे हैं हम। हमने गैस लॉक कर दी, लॉक करने के बाद आगे इसको पंच लगा दिया। पंच के बाद गैस अभी नहीं आएगी, यहाँ वाल खुला पड़ा हुआ है, ठीक है। अब हम इसका वाल की सेटिंग पहले बनाएंगे कि कितना लग रहा वाल, ठीक है। वाल यहाँ से अपन काटेंगे, इसको ऐसे काटेंगे। ये फिर कहूँगा ये स्प्लिट यूनिट, फिर कहूँगा ये स्प्लिट बस यूनिट। यहाँ से रुकेगा।